देखने में तो एकदम मस्त लग रहा है नहीं, निकालिए। अब अपने लिए ना। और रोटी पे थोड़ा सा चावल भी है। ओके, ऑल गुड। देख के तो एकदम जबरदस्त लग रहा है। आप भी ले लीजिए भाई लेग पीस आज बहुत दिनों के बाद। बस हो गया। ज़्यादा हो गया। ठंडा सबसे ज़्यादा आप ही को लग रहा है। नहीं, बाहर में कम करके आया ना। अच्छा, हम लोग तो बाबू तो घी लगा हुआ रोटी खाएगी ना बेटा। कुछ ना देखूं तो चैन। चिकन को देख के गा रहे हैं ऑफ कोर्स, कि मुझे देख के। दोनों को ना बेटा। खाइए। तुझ ना देखूं तो चैन कैसा बना है? मुझे आता। टेस्ट इज समथिंग डिफरेंट। क्यों? Nice. I'll give you. It's just tasty.